हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू हम कैफ़े। आज का जो रेसिपी है ये पनीर की सब्ज़ी जो बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनाया है। इसमें दो चीज़ें बहुत ही ख़ास है। एक तो मैंने जो इसमें मसाला बनाया है, जो इसमें दिखाया है मैंने मसाला, उस मसाला को आप अच्छे से बना लीजिए बिल्कुल आप वीडियो देख के। और दूसरी बात है कि इस वीडियो में ग्रेवी में जब किस टाइम पे क्या डालना है इस चीज़ को देखना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए देखते हैं इस रेसिपी को हम कैसे बनाते हैं।
अगर आज का वीडियो आप सबको पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं शेयर तो ज़रूर कीजिए और अपना नोटिफिकेशन बेल ऑन रखिए, जिससे ये वीडियो जो आने वाला वीडियो है आपके पास तक सबसे पहले पहुंच सके। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।